Good afternoon to all of you. Good afternoon. Good afternoon, Ms. Arya. Ms. Arya, good afternoon. Good afternoon. आवाज आ रही है? Yes, ma'am. Good afternoon. Good afternoon. Okay. लीनियर पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल हम लोग कर रहे थे ना. टुडे इज 4th of May. क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 3.2 क्वेश्चन नंबर 1 हम लोगों ने क्लास में कराया था कंसिस्टेंसी एंड इनकंसिस्टेंट. अगेन आई एम रिपीटिंग पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन a1x + b1y + c1 = 0 एंड a2x + b2y + c2 = 0. दीज आर पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन. If a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, so how many solutions are there? Unique solution, ठीक है? It has unique solution and it is consistent. It has consistent pair of linear equation. It is consistent. Okay, again a1 upon a2 is equal to b1 upon b2
is not equal to C1 upon C2. So how many solutions we get? Bataiye bache, how many solutions we get? If A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is not equal to C1 upon C2, there are no solutions. How many solutions? No solution. And it is inconsistent. And a unique solution तो वह inconsistent होगा तो कौन सा lines होगा intersecting lines they intersect each other at exactly one point and if b1 upon b2 is equal to c if a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 and is not equal to c1 upon c2 so the lines geometrical what are the geometrical representation so lines are parallel And there is algebraic interpretation में क्या होगा? There is no solution and it is consistent. Also, if a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2, all are equal. So what is the geometrical representation? It is coincident lines. Lines कैसा होगा? Coincident. Coincident lines and how many solutions we get? Infinite solution. Many solutions. And it is also consistent. ठीक है? इसी पे based हमारा exercise 3.2 है. First of all, find the From the pair of linear equation, the following equation algebraically, ये statement दिया हुआ है, इसको you have to solve it algebraically. Linear equation में इसको represent करना है, into variable. ठीक है? Question number one. 10 students of class 10 took part in mathematics quiz. If the number of girls is 4 more than the number of boys, find the number of boys and girls. तो सबसे पहले लेट नंबर ऑफ बॉय बी एक्स एंड नंबर ऑफ गर्ल्स बी वाई तो व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 10 10 स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 10 टुक पार्ट इन अ मैथमेटिक्स क्विज तो लेट नंबर ऑफ बॉय बी एक्स एंड नंबर ऑफ गर्ल बी वाई Therefore, x plus y is equal to 10. Again, if the number of girls is 4 more than the number of boys, number of girls को हमने y माना है, y is equal to x plus 4. Y से 4 ज्यादा है. इसको फिर solve कर लीजिए. Let Number of y be x. Number of girls be y. According to question, x plus y is equal to 10. Also, y is equal to number of girls is 4 more than the number of y. x plus y, x plus 4. तो इसको सॉल्व कर लीजिए तो ये हो जाएगा तुम्हारा x minus y is equal to minus 4. These are the two equation. This is question number one and this is question number two. ये तुम्हारा हो गया. And find their solution graphically. इसको graph paper पर represent करना है. इसका graph draw कीजिएगा. अब बताइए कि graph कैसा है. What is the nature of graph?
तो पहले हमारा दिया हुआ है, हम लोग इस तरह से टेबल बनाते हैं x प्लस वाई इज इक्वल टू 10 का। तो x और y का वैल्यू निकालिए, x एंड y का वैल्यू पहले हम लोग निकालते हैं, कितना नहीं होगा अपने अपनी कॉपी में सारे बच्चे बनाए। पहले पॉइंट लोकेट कीजिए x और y, तब ग्राफ बनेगा। पॉइंट आपने लोकेट किया, फर्स्ट इज x प्लस y इज इक्वल टू 4, इससे हो जाएगा y इज इक्वल टू 4 माइनस x। तो व्हेन वी पुट x इज इक्वल टू 0, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ y? x इज इक्वल टू 0, y इज इक्वल टू 4, ठीक है। और नेक्स्ट में अगर इफ वी पुट y इज इक्वल टू 0, 4 माइनस x इज इक्वल टू 4, 4 माइनस x इज इक्वल टू 0, सो x इज इक्वल टू 4। अगेन वी पुट x इज इक्वल टू 1, y इज इक्वल टू 3। अगेन वी पुट x इज इक्वल टू माइनस 1, वी गेट y इज इक्वल टू 5। ये तो हमने लोकेट कर लिया फर्स्ट का। अब इसी तरह से सेकंड है हमारा, x माइनस वाई इज इक्वल टू, सेकंड इक्वेशन हमारा है x माइनस वाई इज इक्वल टू माइनस 4। तो y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, या फिर x इज इक्वल टू माइनस 4 प्लस y। इसको फिर हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, व्हेन y इज इक्वल टू 0, x इज इक्वल टू माइनस 4। व्हेन x इज इक्वल टू 0, y माइनस 5 माइनस 4 इज इक्वल टू 0, सो x इज इक्वल टू 4। उसी तरह से व्हेन y इज इक्वल टू 1, x इज इक्वल टू माइनस 3। व्हेन x इज इक्वल टू 1, y इज इक्वल टू 5। x इज इक्वल टू 1, y इज इक्वल टू 5, x इज इक्वल टू 1, तो y इज इक्वल टू 5। यस, ये हमारा ग्राफ का हो गया, टेबल बन गया हमारा। अब हम लोग इसको ग्राफ पेपर पर रिप्रेजेंट करेंगे। लोकेट कीजिए, इस तरह से हम लोगों ने एक्सिस ड्रॉ किया, x एक्सिस हमारा
मैम आप म्यूट हैं। मैम आप म्यूट हैं। आवाज आ रही है मेरी? यस मैम आवाज आ रही है। अच्छा ठीक है। x is equal to 0, y is equal to 4, x is equal to 4, y is equal to 0, x is equal to 1, y is equal to 3. X is equal to minus 1, y is equal to 5. इसे हमने ज्वाइन कर दिया लेना है फ्री हैंड से। ये हमारा हो गया ग्राफ, इसका ग्राफ हो गया ये x plus y is equal to 10 का हो गया ये ग्राफ हमारा। अब हम लोग चेक करेंगे नेक्स्ट वन। x is equal to minus 4, y is equal to 0, minus 4, 0, x is equal to 0, y is equal to 4, ये हो गया 0, 4. नेक्स्ट क्वेश्चन, x is equal to minus 3, y is equal to 1. X is equal to 1, y is equal to 5. X is equal to 1, y is equal to 5. 1, 5. अब इसको ज्वाइन कीजिए। ये दोनों एक दूसरे को किस पॉइंट पे कट कर रहा है बताइए, किस पॉइंट पे दोनों को कट किया? दे कट ईच अदर एट द पॉइंट 0, 4। x is equal to 0, y is equal to 4 पे ये दोनों कट किया है, तो ग्राफ कैसा होगा? व्हाट इज द नेचर ऑफ ग्राफ? ग्राफ इज ज्योमेट्रिकल मीनिंग में लिख रहा है, इट इज इंटरसेक्टिंग लाइन, इंटरसेक्टिंग लाइन। ठीक है, और बताइए कि कैसा होगा ग्राफ, कितना सॉल्यूशन होगा? यूनिक सॉल्यूशन। ये ग्राफ हो गया तुम्हारा क्वेश्चन नंबर वन का। इट कट ईच अदर एट एग्जैक्टली वन पॉइंट, वेदर इट इज कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट बताइए, कंसिस्टेंट होगा कि इनकंसिस्टेंट होगा?
यूनिक सॉल्यूशन होता है तो क्या होता है, क्राफ्ट इसका क्या होगा, कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट, या पेयर ऑफ लाइन विच हैज वन सॉल्यूशन होगा तो क्या होगा, कंसिस्टेंट, एंड इट हैज नो सॉल्यूशन देन इट इज इनकंसिस्टेंट. अब उसी तरह से सेकंड क्वेश्चन देखिए. सेकंड क्वेश्चन इज फाइव पेंसिल्स एंड सेवन पेंस टुगेदर कॉस्ट ₹50. पांच पेंसिल और सेवन पेन का दोनों का मिलाकर दोनों का कॉस्ट आता है ₹50. वेयर एज सेवन पेंसिल्स एंड फाइव पेंस टुगेदर कॉस्ट ₹46. सेवन पेंसिल और फाइव पेंस का कॉस्ट आता है ₹46. फाइंड द कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल एंड दैट ऑफ वन पेन. ठीक है, एक पेंसिल और एक पेन का कॉस्ट निकालना है, कैसे बनाओगे? तो फाइव पेंसिल एंड सेवन पेन्स, लेट कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल बी एक्स एंड कॉस्ट ऑफ वन पेन बी वाई. तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 5x प्लस 7y इज इक्वल टू 50. एंड सेकेंड हो जाएगा 7x प्लस 5y इज इक्वल टू 46. ये दो इक्वेशन है, इसको सॉल्व कीजिए. देखिए ये मिटा रही हूं मैं, लिखना. लेट कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल बी एक्स एंड कॉस्ट ऑफ वन पेन बी वाई. सो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 7x प्लस 5y और 5x प्लस 7y, 5x प्लस 7y इज इक्वल टू 50 एंड 7x प्लस 5y इज इक्वल टू 46. ये दो इक्वेशन आपका बना, इसको सॉल्व कीजिए. बताइए कि फाइंड देयर सॉल्यूशन ग्राफिकली, बताइए ग्राफ में कैसा सॉल्यूशन होगा. उसका भी हम लोग टेबल बनाएंगे इस तरह से. इससे क्या हो जाएगा, x बराबर क्या हो जाएगा, देखो 5x प्लस 7y इज इक्वल टू 50, इसको चेंज करो, y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, 50 माइनस 5x बाय 7. ठीक है, अब इसका टेबल बनाइए, x और y में टेबल बनाइए. देखो मैंने x बराबर 0 तो y बराबर क्या हो जाएगा, 50 बाय 7 ये आता है, इसमें आ रहा है, हम लोग इसको होल नंबर में लेंगे. 5 3 15, x बराबर 3 लो तो 15 माइनस 15 कितना हो जाएगा, 35. तो 7 5 35, y इक्वल टू 5. ठीक है, और फिर इसको सॉल्व कीजिए. x बराबर 10, 7 लेंगे तो 7 5 13. y बराबर 0 y बराबर 0 लेंगे तो क्या आएगा, बताओ x का वैल्यू क्या आएगा. 7 0 इज इक्वल टू 50 माइनस 5x, तो x बराबर क्या हो जाएगा, 50 बाय 5, 0 10. x बराबर 0, x बराबर 0 तो y बराबर क्या हो जाएगा, x बराबर 10 ले रहे हैं तो 5 10 50
ये जीरो, और जब वाई इज इक्वल टू जीरो ले रहे हैं तो क्या हो जाएगा 10, जब x बराबर जीरो लोगे तो क्या हो जाएगा 50/7। अच्छा दो ही का बनाते हैं, और उसी तरह से सेकंड है 7x + 5y = 46, तो y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा 46 - 7x / 5। ठीक है, अब इसको सॉल्व कीजिए, अब इसको सॉल्व कीजिए, x बराबर जीरो, y इज इक्वल टू 46/5। देखो x बराबर 3, इसका भी ग्राफ देखिए, x इज इक्वल टू 3, तो 7 × 3 = 21, 46 - 21 कितना हो जाएगा 5 = 25, y इज इक्वल टू 5, तो 3 और 5 हो गया, और यहाँ लेते हैं हम लोग 46 - x = 0, तो 46/5, y बराबर 0 ले रहे हैं तो कितना आ जाएगा 46 - 7x, तो x बराबर क्या आ जाएगा 46/7, और डेसिमल में आ जाएगा 7:42, अच्छा 7:35, y इज इक्वल टू 0, तो ये हो जाएगा 6.55 के करीब। इसी तरह से हम लोग इसको बनाते हैं, ग्राफ ड्रॉ कीजिए, देखो यहाँ ग्राफ ड्रॉ कर रही हूँ मैं, x इज इक्वल टू 3, x इज इक्वल टू 3, y इज इक्वल टू 5, x इज इक्वल टू 10, 10 ले रहे हैं मैं, n ले रही हूं, तो 10 यहां पर आ जाएगा, तो ये इसी पर आ जाएगा, तो इसका ग्राफ देखो इस तरह से हो गया। अब दूसरा है x इज इक्वल टू 3, x इज इक्वल टू 3, y इज इक्वल टू 5, ये तो उसी तरह से हो गया, और x इज y इज इक्वल टू 0, तो x इज इक्वल टू 6.5 लेंगे तो y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा 0, y का वैल्यू भी 0 हो जाएगा, तो इसको भी हम लोग किस पॉइंट पे दोनों कट किया एग्जैक्टली 3 और 5 पे कट रहा है, तो बताओ कि कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल का कितना हो जाएगा 3, और कॉस्ट ऑफ वन पेन का क्या हो जाएगा 5, 3 और 5 किस पॉइंट पे कट रहा है 3 और 5 पे, दे कट ईच अदर एट 3 और 5, इट इज कंसिस्टेंट, इट हैज अ यूनिक सॉल्यूशन, लिख देना, देयरफॉर कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल इज इक्वल टू ₹3, कॉस्ट ऑफ वन पेन
is equal to रुपीज 5, यही हो गया इसका, ठीक है। दिस इज द क्वेश्चन, ये इस पॉइंट पे कट कर रहा, 3 और 5 पे कट किया, तो कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल इज रुपीज 3, कॉस्ट ऑफ वन पेन इज इक्वल टू रुपीज 5। इसी तरह से हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 1, क्वेश्चन नंबर 1 इज कंप्लीटेड। नाउ क्वेश्चन नंबर 2, on comparing the ratio a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 find out whether the lines represents the following pair of linear equation intersect at one point or parallel or coincident। to hum log usko dekhenge, we check the if a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 lines are kya ho jayega, lines are they intersect each other at one at a point and if a1 upon a2 is not, if b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 to kya ho jayega, lines are parallel and no solution, and if a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 is tarah se check kar loge to lines they are coincident is tarah se hum log check karenge। ek question mein solve kar rahi hu, 5x minus 4y plus 8 is equal to 0. 5x minus 4y plus 8 is equal to 0. And 7x plus 6y, 7x plus 6y minus 9 is equal to 0. Up now we check a1 upon a2. a1 upon a2 kitna hai? 5 by 7. Usi tarah se b1 upon b2. माइनस 4/6, इसको सॉल्व करो, 2 2 4, 2 3 6, माइनस 2/3 एंड c1 अपॉन c2 8/-9, ठीक है। सो a1 अपॉन a2 हम लोग चेक करेंगे, देयरफॉर a1 अपॉन a2 इज नॉट इक्वल टू b1 अपॉन b2, तो लाइंस इंटरसेक्ट ईच अदर, क्या होगा, it is intersecting lines, lines kaisa hoga, intersecting lines is tarah se likhoge, intersecting lines। samajh mein aa raha hai? yes ma'am। now next one, नेक्स्ट वन देखिए, क्वेश्चन नंबर इसी का भी देखिए, क्वेश्चन नंबर बी, इफ 9x प्लस 3y इज इक्वल टू, इसी का क्वेश्चन नंबर 2 है, 9x प्लस 3y प्लस 12 इज इक्वल टू 0 एंड 18x प्लस 6y प्लस 24 इज इक्वल टू 0। Now we check a1 upon a2, 9 upon 1 upon 2, and now b1 upon b2, 3/6, देखो 9 upon a2 को करेंगे तो 1/2 आ जाएगा, 1 upon 2 करेंगे तो क्या हो जाएगा, 1/2, और इसको भी सिंपल करेंगे तो 1/2, यानी कि और c1 upon c2 करेंगे, 12 upon 24 is equal to 1/2 means 1/2, सभी का 1/2, therefore a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2, तीनों का वैल्यू निकल इक्वल हो गया, तो लाइंस कैसा होगा, कोइंसिडेंट है ना, हाँ कोइंसिडेंट लाइंस, ठीक है। यस मैम। अब ना एक और क्वेश्चन में स्टिक कर ले रही हूँ, ये हो गया दोनों, अब क्वेश्चन नंबर एक लास्ट है, 3 देख लेते हैं, टाइम 1 मिनट बचा हुआ है। 6x minus 3y plus 10, 6x minus 3y plus 10 is equal to 0 and 2x minus y plus 9 is equal to 0। अब चेक कीजिए a1 upon a2, 6/2 यानी के 3 हो जाएगा ना, 3/1, और b1 upon b2 कितना होगा बताइए, 3/1 minus 3 upon minus 1, ये भी हो गया,
गया तुम्हारा क्या हो गया? 3/1 3/1 और सीवक का अपॉन सी टू करो 10/9 10/9 तो कहने का मतलब है कि a1/a2 is equal to b1/b2 c1/c2 a1/a2 is equal to b1/b2 जनों का वैल्यू क्या आया 3/1 is not equal to c1/c2 तो लाइन कैसा होगा parallel parallel lines yes ये हो गया ठीक है आज इतना ही रखते हैं कल हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे ओके मैम कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट पर होगा ठीक है थैंक यू मैम गुड डे मैम